बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दांतों की पिलाहट दूर करने की आसान और घरेलू टिप्स जानें और करें अपनी खुद-एतमादी में इजाफा, ताकि आप भी खिलकर मुस्कुरा सकें। इंसान के चेहरे पर पड़ने वाली नज़र को सबसे ज़्यादा मुतासर उसकी शख्सियत करती है, और शख्सियत का बुनियादी ताल्लुक इंसान की ज़ाहरी साफ सफाई से होता है, जिनमें सबसे पहले इंसान की मुस्कुराहट किसी को इसकी तरफ मुतवज्जो करती है। लेकिन अगर दांत पीले और गंदे हों तो कोई भी मुस्कुराने में झिझक महसूस करेगा। इसलिए आज हम आपको चंद ऐसी घरेलू टिप्स बताने जा रहे हैं जिनसे आप अपने दांतों को चमका सकते हैं। दांतों की पिलाहट दूर करने के लिए घरेलू टिप्स: 5 चाय के चम्मच मीठा सोडा और 5 चाय की चम्मच पुदीने का तेल लें। अब इसमें 2 कतरे ग्लिसरीन और साथ 1 चाय का चम्मच नमक मिलाएं। इन तमाम अज्जा को मिक्स करके एक बोतल में महफूज कर लें। फिर रोज़ाना इस पेस्ट से दांत साफ करें। दांतों की गंदगी दूर होने के साथ साथ तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। टूथब्रश में टूथपेस्ट निकालने के बाद ऊपर से इस पर बेकिंग सोडा छिड़क दें और इससे दांत ब्रश करें, एकदम चमक जाएंगे। इसके अलावा टूथब्रश पर बेकिंग सोडा डालकर इस पर ऊपर से नींबू का रस डालें। फौरी इससे ब्रश कर लें। ये जरासीम भी ख़त्म करेगा और दांत भी सफ़ेद करेगा। सेब के सिरके को अगर माउथ फ्रेशनर के तौर पर इस्तेमाल किया जाए तो इससे भी दांत साफ हो जाएंगे, मगर उसे हफ्ते में 3 बार से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, वरना दांतों की कुदरती पॉलिश मांद पड़ सकती है। इसके अलावा अगर आपके चेहरे पर बाल हैं और आप बालों की वजह से परेशान हैं तो इस स्क्रब को इस्तेमाल करते ही आप अपनी इस परेशानी को भी भूल जाएंगे। अंडे और चीनी का स्क्रब: अंडे की सफ़ेदी 1 अदद, कॉर्नफ्लोर 1 चम्मच, चीनी 1 चम्मच और एक सूती मलमल के कपड़े का टुकड़ा। अंडे की सफ़ेदी और कॉर्नफ्लावर को मिक्स करें, अच्छी तरह फेंट लें। अब इसमें चीनी भी मिला लें और यकजान कर लें। अब उसे चेहरे पर लगाएं और खुश्क होने दें। अब इसको सूती कपड़े से रगड़कर आहिस्तगी से अपने चेहरे से साफ़ करें। ये स्किन टाइट भी करता है और चेहरा भी साफ़ करता है और बालों के दोबारा उगने की रफ्तार को भी कम कर देता है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।